नहीं आ रहा अभी ना। अभी नहीं आया इस बार। नहीं। Welcome to this blog edition of Hermitage. I am Jagdish Singh Sazwan, and right now I am at Chandigarh Botanical Garden and Nature Park, and right in the backdrop you can just see the foundation stone of Chandigarh Botanical Garden and Nature Park, and foundation stone was laid by His Excellency Lieutenant General J.F.R. Jacob. He used to be a governor of Punjab and the administrator UT Chandigarh, and the date of laying down this foundation stone is just inscribed on this foundation stone, that is 30th May 2002. Garden is situated on the northern western side of Chandigarh, and the main gate, main entrance to this very garden lies on the extension of Madhya Marg. When you start moving towards west along the side of Madhya Marg, and after crossing PJ, then you will be encountering a very small suburban locality that is called Khudalura, and just a few meters ahead towards the western side there is a main entrance to this particular garden. This garden consists of basically 20 sections. Earlier it was started with the 15 section, but later the 5 more section was added, where different type of flora as per categorization in terms of their species, class or genre has been arranged, and everything is being maintained and looked after by Chandigarh Forest Department. Welcome back to this blog edition of Hermitage. I am the Jagdish Singh Sazwan, and the scenario which you are just seeing in the backdrop is basically a refreshment area, and it's almost completion of 2-day event titled as BioSpectacle 2023. The participating students are now just enjoying their refreshment, and it's almost the completion of a 2-day BioSpectacle 2023, which is being organized at the Chandigarh Botanical Garden and Nature Park, which is situated in almost northwestern side of Chandigarh. And this garden consists of basically 20 sections. It was started with the 15 section. Each section dedicated to a particular type of species of flora, depending upon their class and genre, and later the 5 more sections were added to this garden, and the latest value addition is this bonsai park, which is just the latest value addition to this very huge, grand, majestic Chandigarh Botanical Garden. This is all for Hermitage. कहाँ घूम रहा है भाई? मैं डीसी पे वहाँ भाई ये ऐसे ना भीड़ में लगाओ। इनको पता है आ जाएगा। मैं फोन कर रही हूँ, फोन नहीं उठा रहा। हो गए खाना पीना हो गया? कब तक ना रिफ्रेशमेंट? कोई नहीं, आप पहले ना थोड़े रश कम हो जाने दीजिए, फिर आराम से आ जाइए, कोई चक्कर नहीं है। कोई नहीं, आप बता रहे हो।
ऑनलाइन भी आप लोग बना सकते हो, बता सकते for all the students. अपने स्कूल के आपके सिर्फ 5 ही बच्चे हैं, तो आप एक बच्चे को लेकर जाके कलेक्ट कर सकते हैं। The collection area is bonsai garden के साथ में कैंपर है, कैंपस के सामने रिफ्रेशमेंट मिल रही है। बैक ऑफ द बेसिक गेम एरिया, जहाँ गेम्स होते हैं उसके साथ में वहाँ पर दिखेगा, लिखा हुआ है वाटर ड्रिंकिंग एंड रिफ्रेशमेंट। बॉन्साई गार्डन के साथ जैसे ही आप आगे जाएंगे आप देखेंगे टीचर्स प्लीज फॉलो दिस कि एक ही बच्चा एक टीचर के साथ जाए, बाकी स्टूडेंट्स उस एरिया के आसपास भी नहीं जाएंगे, बाकी स्टूडेंट्स उस एरिया के आसपास भी नहीं जाएंगे, इनको प्लीज अपनी स्टॉल के पास रहने दें। कूपन तो है। ये देखो बेटे, भाइयों वीडियो बन रही है। लाइन प्लीज, मेंटेन डिस्टेंस। ये कौन पड़े हैं ना यहाँ पे, देखिए कौन पड़े, इसके सामने लाइन बढ़ाओ, इसके साथ में लाइन है। पीछे जाओ बच्चों, लास्ट लाइन प्लीज, बैक ऑफ। ये कौन इसके साथ करो, बस वेरी गुड। You have to stick to. आराम से मारो दिन में। हाँ ऐसे 1. शाबाश शाबाश। 3 attempts only you have got. चलो कोई नहीं। नमस्ते। इसका सिस्टम क्या है, जैसे ये बच्चों को कूपन मिलता है। हाँ जब विन कर जाते हैं तो चलो। You have one cotton candy, popcorn. अभी हमने स्टेशन लेने भी जाना है। सॉरी सर, सॉरी। आराम से बेटे। इसमें कौन कौन पार्टिसिपेट करता है? जिसके 2 लग जाए बस उसको कूपन दे रहे हैं। ओके, बड़ों के लिए नहीं है सर। मैं यही पूछना चाह रहा। तो हम भी लाइन में लग जाते हैं। हमारी अलग है कि इन्हीं के साथ ही है? कोई बात नहीं, हम भी लग जाते हैं जी। आप बिना लाइन के आ जाओ, आ जाओ। हम एक बजाओ, बैग पकड़ने मेरा आ जाओ। बैग मेरी जल्दी। एक सेकंड बच्चे, 1 मिनट दे दो, 1 मिनट। विजिट करना क्या है सर? आपको करना है? आ जाओ सर, इधर नंबरिंग है ना, ये वैसे कंपटीशन में तो नंबरिंग होती है। एक रह गया, आपको 2 स्टिक करने तो आपको कूपन मिलेगा। बस ट्राई करो। अब नहीं मिलेगा। बिल्कुल लिख लो, थोड़ा सा पीछे होना पड़ेगा। सिस्टम से आपके 7 नंबर मिलेगा हमको कूपन पक्का। एक बड़ों को भी ट्राई कराना चाहिए, तो सारे अंदर से बच्चे हमें नहीं ट्राई करनी। मामा आप भी जाओ। 3 चांसेस आपको स्टिक 2 करना। चलो बच्चे करें वो ये रह गई शायद आपकी। पीछे बेटा, और फोर्सफुली डालो थोड़ा सा ना, ताकि वो स्टिक हो जाए। तेज नहीं बेटा, वहाँ तक पहुँच जाए बस। हाँ ग्रेट। इन दोनों को मिला के एक ग्रेट।
लो दोनों शेयर कर लो। थैंक यू। ऐसा कर ये इसमें छेद ही कर दी हुई कूपन मिलेगा। सर हमको भी चांस दें। है जी। आर्यन आर्यन तीन वाला रोप पकड़ो रोप। नहीं सिर्फ थ्रेड छोड़ना है, एरोप्लेन निकल जाएगा पीछे की तरफ। और एक दो चांस में समझ आएगा। एक बार मेरी फोटो बना दो। बाकी सीखते हुए बेटा एक बार मीडिया आया सर, फोटो बन मैं इसी में रिफ्रेशमेंट मिल जाएगा। वीडियो बनाने सर, फोटो दोनों काम कर दो तो आपका बहुत अच्छा हो जाएगा। रेडी। पीछे खींचो सर थोड़ा सा और। बोल देना आप। सर हट जाओ। हाँ बार हो जाएगा। बेटा हट जाओ हट जाओ। ओके सर 1 2 जी सर। 3। अब इसके बाद सर मैं बाहर गया। थैंक यू। सर को फोन आ रहा है, एरो हम उठा लेंगे। थैंक यू सर। सर आपकी भी बनानी है। हाँ वो तो बन रही है सर, बन रही है ऑलरेडी बन रही है। एरो चला रहे हैं ना जहाँ तीर। और यहाँ पर बहुत ही एक ऐसे नहीं, नो धनुर्धर अर्जुन इसको कितना ऐसे काम ऐसे करता दो है। फिंगर बस, सिर्फ 2 फिंगर थ्रेड पे पकड़ना है, एक हल्का सा ऊपर एक हल्का सा नीचे, एरो को टच नहीं करना, यहाँ से पकड़ना इसको। तो फिर इसको पीछे कैसे करूँगा मैं सर? बस ये अड़ गया अड़ गया ना, अड़ गया अड़ गया। अच्छा ओके, थ्रेड से अपना जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। और बुक अच्छे से पकड़ो सर, ऐसे पकड़ो सर, यहाँ से ऐसे पकड़ो पूरा। पीछे खींचो सर, पूरा खींचो। ये इस साइड रखना, इस साइड रखना सर, ऐसे ही लगना सर। बॉस, पीछे खींचो सर, वो चल रहा है क्या वीडियो? पीछे खींचो सर, और खींचो, और खींचो। हल्का सा डायगोनल और लेके जाओ, और पीछे लेके जाओ सर, और मारो सर, मारो सर, ऐसे लगेगा। एक दो चांस में कोई भी नहीं, किसी ने भी नहीं लिखा था। अच्छा कौन कौन पहली बार आया था यहाँ पर? बढ़िया बढ़िया बढ़िया। तो आप थैंक यू सो मच, आप सब आए और यूनिक लगा सब कुछ। आपके इस इवेंट को बहुत सक्सेसफुल बनाने के लिए हमने बहुत मेहनत की। तो अभी हम और ज़्यादा अच्छी चीज़ें करेंगे और ज़्यादा आगे बढ़ेंगे और आने वाले टाइम में आपको बहुत ज़्यादा सरप्राइज है। आज के हमारे क्रिकेट विद्यालय के डायरेक्टर डिपार्टमेंट वाले भी यहाँ पे जोरदार तालियों के साथ उनका वेलकम। युवा वाली ताली होनी चाहिए, उसको बाद मारो। थैंक यू। वो जा रहा वो निकली ओए। Many stakeholders wholeheartedly making it a success venture. Exceptional contribution of all our revered teachers and students, and lots of encouragement from Department of Environment and Education Department. Exceptional community outreach, highlighting of all the problems I just emphasized.
We talked about environmental concerns, and now we have promised to strive for the most practical and most plausible solutions via adopting sustainable practices and also striving towards, marching towards achieving our SDG 2030. With these words, I would extend an invitation to Shri Tishri Nautiyalji to please come onto the dais and enlighten us with his visionary and inspirational words. I would also invite Dr. Rupali, Dr. Shivani and Mr. Rohit to please escort sir onto the dais. ऑर्गेनाइजर्स और प्यारे बच्चों, ये बहुत खुशी की बात है कि आज शनिवार के दिन हम इस बायोस्पेक्टिकल में पार्टिसिपेट करने के लिए यहाँ बॉटनिकल गार्डन में एकत्रित हुए हैं और बहुत अच्छा लगता है। हम एज अ डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरनमेंट तो खैर हमारा काम है, हम कोशिश करते रहते हैं, पर जब हम देखते हैं कि हमारी जनता और हमारे बच्चे उसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो हमें और उत्साह मिलता है, उससे और एनकरेज होते हैं हम कि हाँ, ऐसे पब्लिक पार्टिसिपेशन भी संभव है। सबसे पहली बात तो मैं यही कहूँगा कि इन सब बच्चों को, उनके टीचर्स को और बाकी जो स्टेक होल्डर्स थे जिन्होंने हमें इस बायोस्पेक्टिकल को ऑर्गेनाइज करने में, और ऑर्गेनाइज तो एक बात है, सक्सेसफुल बनाने में उनका बहुत बड़ा योगदान है। इसका क्रेडिट डेफिनेटली हमें नहीं जाता है, इसका क्रेडिट आप सबको जाता है कि आपने जो है अपना कीमती वक्त जो है आके हमें दिया, और हम कोशिश करेंगे कि आपके जो वक्त है उस वक्त को हम सही तरह से इस्तेमाल करें और आपको वो चीज़ बताने की, आपके दिमाग में लाने की कोशिश करें जिससे कि पर्यावरण की सुरक्षा तो हो ही, हम एक अच्छे नागरिक की तरह भी अपने आप को खड़ा कर सकें। तो सबसे पहले मैं बच्चों को ये कहना चाहूँगा कि बहुत सारे बच्चे बहुत सारे चीज़ें खा रहे हैं अभी, तो खाने के बाद आप इस ट्रैश को जो रह गया, जिसमें भी आप लाए हैं उसे फेंकेंगे कहाँ? तो हम आपसे ये उम्मीद करते हैं और एज ए नागरिक, एज ए हमारी अगली पीढ़ी, जनरेशन, कि आप इन चीज़ों को ठीक जगह पे डिस्पोज करें। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन जो है वो, ये बात सही है कि वो कचरे का निस्तारण करने के लिए जिम्मेदार है, पर इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप अपने आसपास जो कचरा आप जनरेट करते हैं, जो बनाते हैं, जो बैग आपके हाथ में है, ये ब्राउन बैग जिससे कि आप खा रहे हैं, या कोई और चीज़ जो भी आपके पास है, वो अभी तक बहुत कीमती है जब तक कि उसमें खाने की चीज़ है। जैसे ही वो खाने की चीज़ खत्म होती है, वो क्या हो जाता है? ट्रैश, ठीक है, वो सॉलिड वेस्ट में कन्वर्ट हो जाता है। उस सॉलिड वेस्ट को हमें एक कम से कम हो, इस बात का ध्यान रखना है, और वो सही जगह पे उसका निस्तारण हो, सही जगह पे उसका डिस्पोजल हो, इधर उधर उसे न फेंका जाए, क्योंकि इधर उधर फेंकने से आपका शहर, आपकी जगह जहां आप रहते हैं वो गंदा होता है और उससे पर्यावरण को बहुत नुकसान होता है। तो शुरुआत मैं यहाँ से करना चाहूँगा।
कि म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का, नगर निगम का हाथ बंटाएं और उन्हें कम कचरा दें। आप जितना जिम्मेदारी के साथ में कचरे को हैंडल करेंगे, उतना ही म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के पास कम कचरा पहुंचेगा और वो उसको बेहतर डिस्पोजल कर पाएंगे। फिर आपके पास में एक नया डड्डू माजरा खड़ा नहीं होगा। एक बात। इसके अलावा दूसरी चीज जो मुझे बहुत अपील करती है वो है पन्नी, प्लास्टिक। आप जो हैं इस बात पे अगर ध्यान रखें कि पन्नी का इस्तेमाल किसी भी रूप में, कैसे भी, वो ना हो। बस आपने पेपर बैग यूज करें, बहुत बढ़िया। और किसी भी चीज को लाने में, ले जाने में पन्नी का प्रयोग न करें। ये पन्नी हमें एक से Good afternoon, respected dignitaries, dear students, ladies and gentlemen. It's with great pleasure and gratitude that I stand before you to deliver the vote of thanks for the remarkable BioSpectacle when nature takes the spotlight. This event has been a true celebration of your awe-inspiring beauty and significance of our natural world. We are deeply thankful to all of you for gracing the occasion. Now, not taking much of time, I just want to close with a message that समंदर ना सही एक नदी तो होनी चाहिए, समंदर ना सही एक नदी तो होनी चाहिए, तेरे शहर में जिंदगी कहीं तो होनी चाहिए. Thank you all. Thank you for making this event a success. Thank you. हमारे पास कोई ऐसा प्लेनेट नहीं है जिस पर जीवन हो इस धरती के अलावा. तो आजकल जब हम सुबह न्यूज़पेपर्स खोलते हैं, जब हम सोशल मीडिया पर देखते हैं, हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर सुनते हैं, तो हम किस तरह की